तो दोस्तों आज हम गीता प्रेस की बहुत सारी बुक आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इन सब के विषय में विस्तृत से बताना तो संभव नहीं है, लेकिन हम आपको इनकी एक छवि दिखा देते हैं जिससे आप आकलन कर सकते हैं इन पुस्तकों के अंदर क्या होगा। तो प्रथम ये है पार्वती मंगल, जो माता पार्वती के विषय में है। यह है जानकी मंगल, जो माता जानकी के विषय में है। ये श्री भीष्म पितामह की पुस्तक है, जो भीष्म पितामह के जीवन काल में जो जो घटना हुई, जैसे जैसे उन्होंने जो भी कर्म किए उनके विषय में है। यह है गोपी प्रेम, ब्रज के बारे में गोपी का जो ऐसा भाव था वैसा दिया गया है। भक्त चंद्रिका के विषय में है। ये भक्तराज हनुमान, ये महावीर हनुमान जी राम भक्त के बारे में है। भक्त कुसुम, ये भक्त कुसुम के बारे में। ये भक्त सप्तरत्न के बारे में, कैसी उन्होंने भक्ति की। ये है सती द्रौपदी। ये है प्रेमी भक्त उद्धव, जो भगवान कृष्ण के परम भक्त थे, जो ब्रज में जाकर उनका भगवान कृष्ण का संदेश लेकर जाते हैं और अपने ज्ञान चक्षुओं को वहाँ गोपियों के सामने हार कर वो भी भक्ति में लीन हो जाते हैं। ये है महात्मा विदुर की पुस्तक, जिसमें महात्मा विदुर ने जो जो ज्ञान की बातें की हैं उनके विषय में बताया गया है। यह है सावित्री और सत्यवान, जो सावित्री अपने पति के प्राणों को यमराज से लेकर आती है। ये है प्रेमी भक्त, जो जो भक्त हुए हैं उनके विषय में बताया गया है। इसमें काफ़ी भक्तों का वृतांत दिया गया है, जैसे भक्त बिल्व मंगल, काफ़ी भक्तों के बारे में इसमें दिया गया है। श्री रूप सनातन, ये है भक्त सुधाकर भी महान भक्त हुए हैं, जिसके बारे में इस पुस्तक में दिया गया है। यह है दयालु और परोपकारी बालक बालिकाएं, जो बच्चों के लिए बहुत ही अनमोल पुस्तकें होती हैं। यह है गुरु और माता पिता के भक्त बालक, जो बड़ों को मान देने के लिए इस पुस्तक के बारे में विस्तृत से बताया गया है। यह है सच्चे और ईमानदार बालकों को ये पुस्तक हम सबको ज़रूर पढ़ानी चाहिए, क्योंकि इनमें जो लिखा गया है बालकों की सोच को बदलने के लिए, वो बचपन से ही बालकों में ऐसा गुण देने चाहिए जिससे बालक बिल्कुल सच्चे और ईमानदार बालकों वाले व्यवहार करके अपने व्यवहार में भी ऐसा अनुसरण करे। यह है वीर बालकों में वीरता प्रगाढ़ करने के लिए। यह महाभारत के कुछ आदर्श पात्र, इनमें जैसे आपको दिखाते हैं, इसमें महाभारत में श्री कृष्ण, महाभारत के कुछ आदर्श पात्र महात्मा भीष्म, धर्मराज युधिष्ठिर, वीरवर अर्जुन, कुंती देवी द्रौपदी। तो महाभारत के जो जो आदर्श पात्र रहे हैं उन सभी के विषय में इस पुस्तक में दिया गया है। यह है एक लोटा पानी, जैसे आपको इस तस्वीर से दिख रहा है कि इसमें सेवा भाव का विस्तृत वर्णन किया गया है। यह है प्रेरणादायक सत्य घटनाएं, जो जो सत्य घटनाएं घटित हुई हैं उनके बारे में यहाँ दिया गया है। देखिए इसकी विशेष सूची। आदर्श उपकार, स्वपन के स्वरूप में सत्य। यह है प्रेरक कहानियाँ। प्रेरक कहानियाँ का मतलब ये है, जैसे इसमें काफ़ी कहानियाँ दी गई है। मरकर आदमी कहाँ गया और सच्चा स्वांग, तो मतलब लोगों को जिसमें रुचि आए एक प्रकार से वही प्रेरक कहानियाँ हैं। यह है बाल शिक्षा, बच्चों को शिक्षा देने के लिए बाल शिक्षा पुस्तक गीता प्रेस ने प्रस्तुत की है। यह है वीर बालिकाएं, जो बालिकाएं होती है उनके विषय में इस पुस्तक को ज़रूर पढ़ना चाहिए। यह है भक्त बालक, बच्चे खेल खेल में भी भक्ति कर सकते हैं, तो इस पुस्तक में ऐसा ही वर्णन किया गया है।
ये है उपदेशप्रद कहानियाँ। बच्चों को एक प्रकार से अच्छा उपदेश देने के लिए जो जो शिक्षा अनिवार्य है उनका इस पुस्तक में वर्णन किया गया है। ये है शिक्षाप्रद 11 कहानियाँ। जैसे आपको दिख रहा है, भगवान है और भक्त है। एक प्रकार से भक्त अपने ध्यान में मगन, भक्ति में मगन है और भगवान ही उनकी सेवा कर रहे हैं। ये पौराणिक कथाएं, जो पौराणिक कहानियाँ उनके बारे में, ये पौराणिक कहानियाँ हैं और आपने देखा ये पौराणिक कथा है। तो इन दोनों में काफ़ी अंतर है। इसमें कथा दी गई, इनमें एक प्रकार से कहानियों का वर्णन दिया गया है। जैसे भगवान वेद व्यास कहानी सुन रहे हैं। ये है आदर्श कहानियाँ। इनमें भी एक प्रकार से जो आदर्श है उन व्यवहारों का वर्णन किया गया है। ये है आध्यात्मिक कहानियाँ। तो दोस्तों, जैसा कि हमने दिखाया है, इन सभी पुस्तकों में थी कहानियाँ। अब हम आपको अलग विषय पर आत्म उद्धार के सरल उपाय, एक प्रकार से जो आध्यात्मिक उन्नति है उसके बारे में जो जो पुस्तक है वो दिखा रहे हैं। तो ये पुस्तक है आत्म उद्धार के सरल उपाय। जो जो हम शिक्षा इसमें लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आत्म उद्धार के जो जो उपाय हैं वो सभी बताए गए हैं। ये है दोस्तों संतवाणी, 2500 अनमोल वचन। तो इसमें ऐसे लाइनों में एक प्रकार से जो जो दिए गए हैं बातें उनके विषय में बताया गया है। 2500 अनमोल वचन। तो एक प्रकार से अनमोल वचन, इसमें 2500 शब्दों का वर्णन किया गया है। जैसे आप देख सकते हैं, बीज भूंज कर लाई बना डाली, अब जन्म मरण कहाँ रहा, राम हृदय में है पर भ्रांत जीव बाह्य विषयों पर लुब्ध होते हैं। ऐसी काफ़ी बातों के बारे में बताया गया है। तो आप आनंद ले सकते हैं इस पुस्तक संतवाणी। अब है ज्ञान के दीप जले। तो दोस्तों, इस पुस्तक में क्या है, आप विषय सूची तो इसमें नहीं दी गई है, लेकिन इससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं इस पुस्तक में क्या दिया गया है। इसमें भगवत गीता, रामचरितमानस, काफ़ी ग्रंथों को एक ही पुस्तक में देने की कोशिश की गई है। अब है शांति कैसे मिले, लोक परलोक का सुधार। तो इस पुस्तक को भी आप देख सकते हैं। महान गुण भक्ति ही में ही टिकते हैं, भजन से ही जीवन की सफलता। तो काफ़ी अच्छी पुस्तकें हैं ये है श्री कृष्ण माधुरी, श्री सूरदास जी द्वारा रचित है ये। तो इसमें भी काफ़ी चीज़ें दी गई हैं। इसमें एक प्रकार से भजनों का ही संग्रह मान लीजिए। गोपी जन हरि बदन निहारती, गोपी तजी लाज संग, गोविंद चलत देखियत नीके, ग्वारिनी मोह पे सतरानी। तो ये भी बढ़िया पुस्तक है, भगवान कृष्ण के भक्तों के लिए अनमोल है ये। अब ये पुस्तक असीम नीचता और असीम साधुता, पढ़ो समझो और करो। तो ये भी काफ़ी अच्छी पुस्तक है। बुरे कर्मों को न करते हुए अच्छे कर्मों को कैसे करें, इसलिए इस पुस्तक का नाम दिया गया असीम नीचता और असीम साधुता। जो नीच कर्म उनके बारे में भी बताया गया है कि हमें वो नहीं करने चाहिए, और जो साधुता वाले जो कर्म है वो करने चाहिए। ये है पुस्तक उपकार का बदला। ये है कलेजे के अक्षर। ये है पुस्तक कल्याण पथ। ये है सागर के मोती। तो दोस्तों, अब हमारे फ़ोन की रैम फुल हो गई, इसलिए हम आपको सभी हमारा कलेक्शन नहीं दिखा सकते। फिर कभी अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे। जब तक जय श्री राम।